नमस्कार, मैं ज्योति बाला आज आपको कक्षा छठी की पुस्तक वसंत से ली गई कविता वह चिड़िया जो सुनाने जा रही हूँ, जिसके रचयिता हैं केदारनाथ अग्रवाल। वह इस कविता के माध्यम से मानव जीवन के विषय में बताना चाहते हैं कि मानव को अपने जीवन में बहुत से कार्य प्रेम और विश्वास के साथ करने होते हैं। तो चलिए हम कविता प्रारंभ करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे झुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्रेम है। अर्थात एक छोटी सी चिड़िया जो अपनी चोंच को भरकर दूध भरे बाजरे के दाने झुंडी के दाने बाजरे के दाने रुचि से प्रेम से खा लेती है। वह छोटी सी चिड़िया है जिसके पंख नीले हैं और उसे अन्न से बहुत प्यार है। वह छोटी चिड़िया कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेलकर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे भी जिनसे बहुत प्रेम है। वह छोटी सी चिड़िया नन्ही सी चिड़िया अपना सुरीला कंठ खोलकर बन बाबा की खातिर गा लेती है, मीठे स्वर में गा लेती है, पूरे प्रेम के साथ रस उड़ेल कर गाती है। वह छोटी सी चिड़िया नन्ही सी चिड़िया जिसके पंख नीले हैं, वह नीले पंखों वाली है, उसे एकांत से बहुत प्यार है, उसे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। वह छोटी सी चिड़िया नन्ही सी चिड़िया जो अपनी चोंच में भरी हुई नदी के दिल से मोती को ले आती है, नदी का दिल टटोलकर उसमें से मोती निकाल कर ले जाती है। वह छोटी सी चिड़िया गर्व करने वाली चिड़िया जिसके पंख नीले हैं और उसे बहती हुई नदी से बहुत प्रेम है। अर्थात इस पाठ का सार ये है कि कवि ने बताया है कि उसके स्वभाव में नीले पंखों वाली एक छोटी सी चिड़िया है, उसके मन में एक छोटी सी चिड़िया है जिसके पंख नीले हैं। वह संतोषी है, अन्न से उसे बहुत प्यार है, वह अन्न से प्यार करती है। वह अपनेपन के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन में बेरोक टोक गाती है, मुँह बोली है, एकांत में भी उमंग है से रहती है। वह उफनती नदी के विषय में जानकर भी जल में जाकर जल से एक मोती ले आती है, अपनी चोंच में थोड़ा सा पानी भरकर लेकर आसमान में उड़ने लग जाती है। उसे स्वयं पर गर्व है, वह साहसी है, बहादुर है, उसे नदी से लगाव है, उसे अन्न से लगाव है, उसके पंख नीले हैं। कवि ने अपने भीतर की कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया है। धन्यवाद और आशा है आपको ये कविता बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी।